السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور آپ سب کے گھروں میں خیر و عافیت ہوگی۔ تو آج بلاگ کا سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو میں اور میری بیٹی باہر گلی میں آ گیا تھا گول گپے والا، تو اب ہم کرنے لگے ہیں گول گپوں کو انجوائے۔ میں اور بیٹی ہم دونوں کھائیں گے گول گپے۔ اس کے گول گپے بڑے ڈیلیشیس ہوتے ہیں، بڑے مزے کے گول گپے بناتا ہے، اور یہ اوپر جو ڈالتا ہے میٹھی چٹنی، یہ تو بڑی مزے کی ہوتی ہے۔ گول گپے کھانے سے فارغ ہو گئے ہیں، تو اب میں آپ کو دکھاتی ہوں اپنی شاپنگ جو میں نے کچھ دنوں پہلے کی تھی۔ تو شاپنگ میں آپ کو دکھاؤں گی اپنے کچھ گرم کپڑے اور کچھ لون کے سوٹ۔ تو آپ کو میں دکھاتی ہوں میں آپ کو اپنے گرم کپڑوں کی کلیکشن جو میں لا کے تو رکھ دیا۔ آج کل پتا آپ کو سیل لگی ہوئی تھی، تو سیل سے میں نے لیے ہیں 3 سوٹ۔ تو آپ کو میں دکھاتی ہوں، یہ لیا ہے جی میں نے 2 پیس، اور یہ میں نے لیا ہے ڈیجیٹل ٹاول ود وول شال، یہ میں نے سوٹ لیا ہے، اور ایک سوٹ میں نے یہ لیا ہے، یہ بھی ہے جی کسی کا ہی ہے، مروا کلیکشن ہے، اور ایک میں نے یہ سوٹ لیا ہے۔ تو یہ 3 سوٹ میں نے گرم کلیکشن کے لیے، آپ کو تو پتا ہے موسم چینج ہو گیا، تو اس حساب سے اب میں ان کو سٹچ نہیں کروں گی، تو آئندہ آنے والے ونٹرز میں ان کو سٹچ کروں گی۔ تو میں آپ کو کھول کے دکھاتی ہوں یہ سوٹ کس طرح کے ہیں۔ یہ سوٹ میرا موسٹ فیوریٹ، مجھے یہ کلر بہت پسند ہے، بہت پیارا کلر ہے یہ، اس کی شال بڑی پیاری ہے۔ تو آنے والی مجھے اس کا بارڈر جو ہے نا، یہ جو بارڈر ہے اس کا میں آپ کو دکھاتی ہوں، اس کا بارڈر بہت اچھا ہے، یہ دیکھیں، یہ ساری کڑھائی اس کی کڑھائی ہوئی ہوئی ہے گلے پہ، تو بڑا ہی پیارا مجھے یہ لگتا ہے۔ تو میں نے اس دفعہ اس کو سٹچ کرنا تھا، لیکن موسم اتنی جلدی چینج ہو گیا، تو اب اس کو تو پہننے کا فائدہ ہے، پہننے ہی نہیں جانا۔ تو یہ اس کا بارڈر ہے، بارڈر اس کا بڑا پیارا ہے، یہ جو بارڈر ہے نا، زیادہ تر میں نے نا یہ سوٹ لیا تھا بارڈر کی وجہ سے، مجھے یہ بارڈر بڑا پسند آیا تھا۔ میں اس کا بارڈر جو ہے نا شلوار کے پانچوں پہ لگاؤں گی تو بڑا پیارا لگے گا۔ اور یہ اس کی بیک سائڈ دیکھیں، اس کی بیک سائڈ، اور یہ اس کے بازو ہیں، یہ جب سٹچ ہوگا نا تو بڑا ہی پیارا لگے گا۔ تو انشاءاللہ آئندہ آنے والی سردیوں میں اس کو میں سٹچ کرواؤں گی۔ اور اس کی میں دکھاتی ہوں آپ کو شال، وول شال، تو یہ دیکھیں جی اس کی شال ہے، شال بھی اس کی بڑی پیاری ہے، مجھے لگتا ہے اس کا دھاگا کھینچا گیا ہے۔ تو یہ اس کے نا وہ بننے والے ہیں، لٹکن سے بنتے ہیں نا بول کے، تو بڑے ہی پیارے لگتے ہیں۔ تو میں ان کو نا آئندہ آنے والی سردیوں میں میں اس کو نکالوں گی، تب ہی بناؤں گی۔ تو کہتے ہیں یہ بازار سے بھی بننے لگ گئے ہیں، تو میں پہلے کہہ رہی تھی ان کی کٹنگ کر دوں گی، لیکن مجھے بعد میں پتا چلا کہ یہ بازار میں بھی بن جاتے ہیں، تو اب میں نا ان کو بازار میں سے نا پیکو والے جو ہے نا وہ بنا دیتے ہیں، تو ان سے کہوں گی کہ یہ مجھے بنا کے دیں۔ تو مجھے یہ سوٹ بڑا پسند ہے، اس کا کلر دیکھیں کتنا پیارا ڈیسنٹ سا کلر ہے، اس کے فلاور کتنے پیارے ہیں، بہت پیارا سوٹ ہے یہ۔ اور ساتھ میں جی اس کا یہ ٹروزر، ٹروزر اس کا سادہ ہی ہے، تو جب میں اس کے اوپر بارڈر لگا کے تو ڈیزائننگ کرواؤں گی نا، پھر آپ کو دکھاؤں گی میں۔ یا میرا دل کر رہا ہے کہ ان کو آپ سٹچ کروا کے رکھ لوں، یا آئندہ آنے والی سردیوں میں، پتہ ہے نا آپ کو فیشن بدلتا رہتا ہے، تو پھر اسی حساب سے سٹچ کرواؤں گی، ابھی رہنے دیتی ہوں۔ ایک سوٹ ہے جی، یہ والا 2 پیس ہے، یہ دراصل کی میری بیٹی کا سوٹ ہے، تو 2 پیس میں اس کا لائی تھی ابھی، تو وہ کہہ رہی تھی ماما مجھے سٹچ کر کے دے، تو میں نے پہننا ہے، تو جب اس نے دیکھا موسم ایک دم سے چینج ہو گیا، تو کہتی ماما رہنے دے، میں نے نہیں پہننا، اب آئندہ آنے والی سردیوں میں پہنوں گی۔ تو یہ دیکھیں اس کا بھی بارڈر کتنا پیارا ہے، اور ساتھ میں یہ اس کا ٹروزر ہے،
ब्लैक कलर में, और इसके साथ में इसको यही ये कलर का ना स्टालर लाग दूंगी, गोल्डन ब्रोकर, तो बड़ा प्यारा लगेगा। और ये वाला तो मेरा फेवरेट कलर है, इसका तो इतना प्यारा कलर है ना, तीन कलर में ये सूट है और बड़े ही मुझे पसंद आया था ये सूट। ये देखिए इसकी पिक्चर, ये देखिए जी इसकी पिक्चर, ये इसकी इसका है ट्रोजर, ट्रोजर को भी मैंने खोल दिया, सादा ट्रोजर है ये, इसका ट्रोजर है, और ये इसका इसकी शॉल है, शॉल बड़ी प्यारी है भी गर्म सी शॉल, लेकिन बहुत प्यारी शॉल है, कलर बहुत प्यारे हैं इसके। तो ये इसकी शॉल है, शॉल पे देखिए फ्लावर कितने प्यारे बने हुए हैं, तो कितने प्यारे खिले हुए कलर है, मुझे ये बहुत पसंद है। तो ये जो स्टफ है ना, ये लीलन मरीना जैसे होती है ना, ये वो वाला स्टफ है। ये देखिए इसके कितने प्यारे कलर है, ये जिसके बाजू स्लीव्स और ये बैक साइड, और ये जी इसका गला दामन, इसके गले के ऊपर सारी कढ़ाई हुई हुई है, तो देखिए कितने प्यारे कलर है, तो नीट एंड फिनिशिंग में काम है इसका, जरा भी इसके धागे वगैरह नहीं निकले हुए, नहीं तो अक्सर सूटों के होते हैं कि धागे निकले होते हैं, इतने नीट काम नहीं होता, इनका बहुत नीट काम है। और ये देखिए कितना प्यारा कलर, और कितना प्यारा इसके, मुझे ये कलर बड़े प्यारे लग रहे हैं, तो मुझे ये बड़ा प्यारा सूट लगा है। तो इंशाल्लाह आइंदा जिंदगी रही तो अगले साल इंशाल्लाह इनको स्टिच करके तो पहनूंगी। तो जी अब मैं आपको दिखाती हूँ अपने लोन के सूटों की कलेक्शन, जो मैंने पिछले साल लेके तो रख लिए थे, तो अब मैं उनको स्टिच करूंगी। मुझे ना पता नहीं क्यों सर्दियों के सूटों के लिहाज से ना गर्मियों के सूट पे ज्यादा मजा आता है उनकी डिजाइनिंग वगैरह करने में, क्योंकि मैं खुद स्टिच कर लेती हूँ, तो मुझे इनकी डिजाइनिंग वगैरह का ना खुद बड़ा मजा आता है इनका, गर्मियों के सूटों का, क्योंकि सर्दियों के सूट जो होते हैं उसके ऊपर अपर स्वेटर सब कुछ पहना जाता है, तो वो कुछ नजर ही नहीं आता, तो सर्दियों के सूटों का बड़ा ही प्यारा लगता है। ये देखें जी ये बड़ा ही प्यारा सूट और बहुत ही प्यारा कलर है, ये देखिए ये है जी डार्क ब्राउन कलर में, और इसके ऊपर है कॉपर शेड में कढ़ाई हुई हुई, और उसके साथ है इसको क्या कलर कहते हैं, आरसी कलर, क्या इसको कलर इंग्लिश में कहते हैं, पिंक शेड में, ये बड़ा प्यारा कलर है, आरसी और मैरून शेड के साथ मिलके ना इसकी कढ़ाई हुई हुई है, तो लाइट सील ग्रीन कलर है, बहुत प्यारा है। और ये इसके इसकी है, ये इसके स्लीव्स है, इसके बाजू, इसके ऊपर भी ये देखें कितनी प्यारी कढ़ाई हुई है, बहुत नीट काम हुआ हुआ है। ये ना मुझे गली में होती है ना सेल करने वाली, तो उन्होंने ये सेल कर रहे थे गली में, तो मैंने उनसे ये सूट लिया था, तो मैं तब नहीं ले रही थी, मैंने कहा नहीं सीजन नोट हो रहा है, लेकिन फिर मुझे ना ये बड़ा ही पसंद आया था, बड़ा नीट एंड क्लीन था, तो मैंने कहा कि नहीं मैं ये ले लेती हूँ, तो मैंने और सीजन में भी ये 2500 का सूट लिया था। देखिए जरा बड़ा प्यारा सूट, मुझे बड़ा ही प्यारा कलर लगा था, तो मेरी बेटी तो मेरे पीछे ही पड़ गई थी, नहीं मामा इतना प्यारा सूट है आप तो लेंगे, तो फिर मुझे लेना ही पड़ा, बस बात भी होती है ना मुकद्दर की, तो ये मेरे मुकद्दर में है था तो मैंने ले लिया, तो अब इंशाल्लाह इसको स्टिच करूंगी और पहनूंगी। ये देखिए इसकी बैक साइड है ये, और इसका दुपट्टा देखें जी कितना प्यारा है, इसका दुपट्टा बहुत प्यारा है, ये देखिए एक साइड पे इसका बना हुआ है बॉर्डर, तो इसको मैं लगवाऊंगी किरण लगवाऊंगी चोरी चोरी सी सारी फोर साइड पे, तो बड़ा प्यारा ये दुपट्टा बन जाएगा, तो इंशाल्लाह इसको मैं ईद पे पहनूंगी, क्योंकि ये ईद कलेक्शन है तो इसको मैं ईद पे पहनूंगी, तो बड़ा प्यारा लगेगा। तो ये हो गया, और इसकी है साथ में इसका ट्रोजर, और जी
अब बारी आ गई है मेरे गिफ्ट की। ये मुझे आया था गिफ्ट पिछले साल, तो मेरी कजन ने मुझे, लाहौर से मेरी कजन आई थी, तो उसने मुझे ये गिफ्ट दिया था। तो मैं अब आपको अपना गिफ्ट दिखाती हूँ। थैंक्स मेरी कजन का, जिसने मुझे ये गिफ्ट दिया। तो अब मैं इसको, गर्मियां आ गई हैं तो अब इसको मैं पहन के, तो स्टिच करके तो पहन के दिखाऊंगी। वो जुबान जो है ना घूम गई है। तो ये देखें जी, ये है निशात वालों का सूट। देखें सर कितनी प्यारी मैचिंग करके वो मेरा ड्रेस लाई है और साथ में क्लच लेके आई है। तो इतना प्यारा निशात वालों का सूट है, देखें बहुत ही प्यारा सूट है। बहुत ही सॉफ्ट कपड़ा है ये, बड़ा ही प्यारा, जैसे कपड़ा होता है ना सॉफ्ट सा, सिल्क की तरह का नरम नरम कपड़ा, ये उस तरह का कपड़ा है। तो बड़ा ही प्यारा कपड़ा है। तो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें इसकी पिक्चर कुछ इस तरह की बनी हुई है। तो जी है, ये है फ्रंट इसका, ये गला बना हुआ है इसके ऊपर, गले के ऊपर साड़ी कढ़ाई है इसकी। और ये बैक साइड में आपको दिखा रही हूँ, उल्टा पकड़ो, ये फ्रंट है, फ्रंट साइड ये है। ये देखें ये साड़ी कढ़ाई हुई हुई है इसके ऊपर, और ये है जी आशी कलर में कढ़ाई, और ये साड़ी जो है ब्लू के ऊपर, डार्क ब्लू कलर आई है, ब्लैक कलर नहीं है, तो डार्क ब्लू कलर के ऊपर ही मैट कढ़ाई हुई हुई है साड़ी। तो साथ में इसके हैं पैचेस वगैरह, अच्छा तो साथ में इसके पैचेस, ये इसके पैचेस ये लगेंगे इसके घेरे के ऊपर, और साथ में है ये इसका ये ट्रोजर, ट्रोजर बड़ा प्यारा है, प्रिंटेड ट्रोजर मुझे बड़े प्यारे लगते हैं। और साथ में ये है इसका दुपट्टा, दुपट्टा है जी इसका चाइना सिल्क का, बड़ा प्यारा दुपट्टा है। ये देखिए ये दुपट्टा है, इसके कलर देखिए कितने प्यारे। तो जी अब मैं ये स्टिच करूंगी और आपको दिखाऊंगी कि मैंने इनको कैसा स्टिच किया। और साथ में ये आया है वोकिस का क्लच लाइमलाइट का। तो ये देखें ये भी मैचिंग करके लाई है मेरे लिए, देखें कितना प्यारा है, बहुत प्यारा गिफ्ट है। थैंक्स माय फ्रेंड जिसने मुझे ये गिफ्ट किया। और दिखाती हूँ डिब्बे में मेरी बेटी ने और क्या क्या रखा हुआ है। हाँ जी जी, तो मेरी बेटी को की चेन इकट्ठी करने का बड़ा शौक है, वो जाती है तो उसको ना की रिंग्स का होता है। तो ये देखे कितनी प्यारी की रिंग्स है, तो ये इनको लगाती है, बैग्स वगैरह पे लगाती है, इतनी प्यारी ये लगती है ना। तो एक और है इसकी पर्पल कलर की, ये शायद इसने बाई रखी हुई है, बैग्स वगैरह पे लगाती है। और ये इसका एक और बैग है ईमान का, मेरी बेटी ईमान का बैग है, स्कूल ट्रिप पे गई थी तो लेके आई थी, तो बड़ा ही प्यारा, और इसके अंदर स्पेस बहुत ज्यादा है, तो हर चीज इसके अंदर आ जाती है, तो स्पेस काफी है इसमें, तो बड़ा प्यारा है ये। तो ये इसको लगाती है, ये देखिए मैं आपको लगा के दिखाती हूँ, ये मुझे लॉक भी नहीं खोलना आ रहा, कैसे लॉक खोलती है। तो अब मैं इसको इसके अंदर लगा के आपको दिखाती हूँ, ये इस तरह से ये लगाती है, तो इतनी प्यारी ये की रिंग्स लगती है ना। तो बस इसने जिस चीज की फरमाइश करनी होती है इसके पापा इसको सबसे पहले लाग देते हैं। बोलना, तो ये थी आज मेरी कलेक्शन, गर्मी और सर्दियों की मैंने आपको अपनी कलेक्शन दिखाई। तो इंशाल्लाह इनको स्टिच करूंगी तो आपको दिखाऊंगी इनके ऊपर क्या डिजाइनिंग मैं करती हूँ। तो मेरे पास फैंसी ड्रेस की भी बड़ी ज्यादा कलेक्शन है, तो आप मुझे अगर बताएं कि आप उनको देखेंगे तो मैं आपके साथ जरूर वो भी शेयर करूंगी।
आप मुझे कमेंट में लिख के बताएं कि मैं वो आपको दिखाऊं, तो फिर मैं आपको अपना फैंसी कलेक्शन दिखाऊंगी। और साथ ही मैं इजाजत चाहती हूँ आपसे, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तो मुझे अपनी दुआओं में जरूर याद रखिएगा, और साथ ही मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही बेल आइकॉन पे प्रेस करते ताकि मेरी मजीद नई आने वाली वीडियो को आप देख सकें। तो इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।